આંગણવાડીની અંદર ત્રીસથી વધારેની સંખ્યા છે જ્યારે બે મુસ્લિમો છે અને તેમાં પણ તહેવારો ઉજવવા કઈક રીતે જેમાં ઈદમાં સલામી કેમ ભરવી નમાજ કેમ પડવી બિરિયાની ખાવી નવા કપડા પહેરવા તેમજ યા હુસેન યા હુસેનના નારા કેમ લગાવવા તે શીખવા શીખવી એક નાટક રચાઈ રહ્યું છે અને આવા શિક્ષકોની વિદ્યાર્થીઓ અને બાળકોના માનસ પર કેવી અસર પડશે એ એક સવાલ ઉભો થયો છે એક સ્કૂલમાં જયશ્રીરામ અને મહાદેવ હર વિદ્યાર્થી બોલે તો માર પડે છે ત્યારે બીજી બાજુ આંગણવાડીમાં યા હુસેન યા હુસેનના નારા શીખવામાં આવે છે આ બાબતે ગંભીરતાથી લઈએ તો ગુજરાતના શિક્ષણમાં ધર્માંતરણને લઈને આગળ વધી રહ્યું હોય તેવું દેખાઈ રહ્યું છે જેને ગુજરાત હિન્દુ સેના સહન નહી કરે અને લગત અધિકારીઓને દ્વારા આ શિક્ષકો ઉપર કાયદેસરની કાર્યવાહી કરવામાં આવે અને વાલીઓ પણ સાવચેતી રાખે પોતાના બાળકો પ્રત્યે ધ્યાન દોરે તેવી હિન્દુ સેના દ્વારા વિનંતી કરવામાં આવી છે

तो पर वो, तो देखो, देखो, वो शुक्रवार को सुबह हमारा पी एस सी जो इंस्ट्रक्टर रहता है वो पापा पगली के स्टाफ रहता है वो हर सुबह मैसेज भेज देते हैं ग्रुप में कि आज इस एक्टिविटी पर इस थीम के तहत एक्टिविटी करवानी है बच्चों को उस दिन की एक्टिविटी थी कि ईद कैसे मनाई जाती है ईद में क्या करते हैं पूरा दिन ईद में क्या खाते हैं वो सारी एक्टिविटी करवानी थी तो हमने सारे आंगनबाड़ी वर्कर को मैसेज भेजा था कि आज के दिन ये एक्टिविटी करवानी है और इस तहत आंगनवाड़ी वर्कर ने वो एक्टिविटी करवाई है, तो फोटो के से ये है। वो फोटोज तो हमारे पास अवेलेबल नहीं होते हैं वो आंगनवाड़ी वर्कर की सूझबूझ होती है उसके विवेक बुद्धि के तहत वो एक्टिविटी करवाते हैं सारे हमने ये नहीं बोलते हैं कि कैसे ही करवाया है उसकी जो मेंटालिटी है उसके जो थॉट्स है उस तहत वो आंगनबाड़ी वर्कर बच्चों को माइद कर करते हैं मैं ये नहीं, नहीं कहती हूँ कि या हुसैन का या हुसैन का जो नारा लगवाया वो सही है उन्होंने सिर्फ़ इतना बोला था कि वो ताज़िया होते हैं उसमें आप लोग क्या बोलते हैं क्योंकि वो बहन भी खुद हिंदू है तो उसके उसे नहीं पता होता है कि मतलब ताजिया के दिन क्या बोलते हैं तो उन्होंने बच्चों को पूछा कि ताज़िया के दिन क्या बोलते हैं तो बच्चों ने बोला या हुसैन या हुसैन बोलते हैं तो उन्होंने सारे बच्चों को बुलवाया या हुसैन या हुसैन उसके अलावा कोई एक्टिविटी अदर नहीं करवाई है के ऊपर कोई ऐसी कोई जोगवाई नहीं है कि ऐसी एक्टिविटी करवाती है तो ऐसे कार्यवाही की जाती है लेकिन अब अगर हमें ऊपर से कोई सूचना मिलती है तो हम उसके तरफ एक्शन लेंगे हाँ सारे के सारे जो भी फेस्टिवल होते हैं उसके सारे सभी आंगनवाड़ी में सेलिब्रेशन करवाया जाता है और ऐसा भी नहीं है कि, कि वो लघुमती समुदाय के जो बच्चे आते हैं उन्हें हिंदू के जो फेस्टिवल होते हैं उसका सेलिब्रेशन नहीं करवाते हैं सभी बच्चों को सारे के सारे फेस्टिवल की आ, हम एक्टिविटी करवाते हैं सारे के सारे फेस्टिवल की उसके माहगार करते हैं